आइए बात करते हैं मौत के कफ सिरप की। जी हां, मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक कोहराम मचा हुआ है। कफ सिरप का जहरीला खतरा बढ़ता ही चला जा रहा है। बच्चों को खांसी और बुखार की शिकायत पर अमूमन लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन उन्हें क्या पता था कि डॉक्टर की लिखी हुई एक दवा, एक कफ सिरप उनके बच्चों के लिए काल बन जाएगा। जहरीला कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर की तो गिरफ्तारी हो ही चुकी है। दवा कंपनी के खिलाफ भी एक्शन शुरू हो गया है, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि क्या इससे मासूमों की जिंदगी लौट आएगी? 14 बच्चों की मौत का आखिर जिम्मेदार कौन है? जहरीला कफ सिरप, बच्चों की मौत का जिम्मेदार कौन? खांसी की दवा मासूमों के लिए क्यों बनी जानलेवा? दवा लिखने वाला डॉक्टर गिरफ्तार, अब खुलेगा राज। जहरीले कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत से देश में कोहराम मचा है। खांसी की दवा पीने से हो रही बच्चों की मौत से जहां पेरेंट्स परेशान हैं, तो इस मामले ने सरकार और प्रशासन को हिलाकर रख दिया है। मौत के कफ सिरप से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में अब तक 11 बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि राजस्थान में 3 मासूमों की जान चली गई है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 11 बच्चों की मौत के बाद प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की। जहरीला कोल्ड्रिफ्ट सिरप लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को छिंदवाड़ा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। छिंदवाड़ा में मरने वाले ज्यादातर बच्चों को कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही लिखी थी। डॉक्टर प्रवीण सोनी, क्योंकि उनके द्वारा मैक्सिमम बच्चों का जो इसमें इलाज किया गया था और उनके द्वारा जो ये ड्रग है, जो प्रतिबंधित जो ड्रग है कोल्ड्रिफ्ट, इसको जो प्रिस्क्राइब किया गया था, तो उनके प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर जो ट्रीटमेंट उन्होंने जो दिया है बच्चे के, उस आधार पर उनको भी इसमें आरोपी बनाया गया है। और इसके अतिरिक्त जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तमिलनाडु की, श्रेसान फार्मास्यूटिकल्स, उनको भी जो इसमें जो है मुख्य रूप से आरोपी बनाया गया है। सर, ये अभी हिरासत में डॉक्टर साहब कहाँ? डॉक्टर जो है कस्टडी में है अभी। छिंदवाड़ा में जिस डॉक्टर को अरेस्ट किया गया है, वो यहाँ के जाने माने चाइल्ड स्पेशलिस्ट है। डॉक्टर प्रवीण की तैनाती छिंदवाड़ा के परासिया सीएचसी में थी, जिन्हें फिलहाल सस्पेंड कर दिया गया है। मरने वाले 11 बच्चों में से 9 बच्चों को डॉक्टर प्रवीण ने ही कोल्ड्रिफ्ट सिरप लिखी थी। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत को लेकर मध्य प्रदेश सरकार की रिपोर्ट आ गई है। इस रिपोर्ट में कई चौंकाने वाले खुलासे हुए। रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी डॉक्टर प्राइवेट क्लिनिक से ये दवा लोगों को लिखते रहे। इतना ही नहीं, नागपुर से बायोप्सी रिपोर्ट आने के बावजूद डॉक्टर प्रवीण इसी दवा को प्रिस्क्राइब करते रहे। क्या सारे के सारे 9 लोगों को एक ही दवाई लिखी गई है? ये कहना गलत है, क्योंकि एंटी कोल्ड सिरप जो रहता है, जैसे सीजन चलता है वायरल फीवर का, जो दौर चलता है, इस दौरान में एंटी कोल्ड सिरप लिखे जाते हैं और एंटीबायोटिक दी जाती है। बहुत सारी दवा एंटी कोल्ड का यूज़ किया जाता है। किसमें कितनी, किसको कितनी दवा लिखे थे ये कहना मुश्किल है। सर, आप कब से इस कफ सिरप को लिख रहे हैं? पिछले 15 साल से। पहले कभी ये प्रॉब्लम आई सर इस तरह से? कभी नहीं। जब पहले बच्चे की अदनान की मौत हुई, उसको भी आपने ये लिखे थे, मतलब उसका आपने इलाज किए थे। हाँ। उसकी यूरिन रोकने की समस्या आई, उसके बाद भी सर लगातार आप बच्चों को ये कफ सिरप लिखते रहे। सर, उसमें आपको कोई मतलब उसमें कोई जानकारी नहीं दी गई किसी के द्वारा, कुछ नहीं। जैसे ही नागपुर से चाइल्ड हॉस्पिटल वालों ने सस्पेक्ट जाहिर किया जी, तो उसके बाद से बंद कर दिया। जानलेवा कफ सिरप से मौत की शुरुआत सितंबर से ही शुरू हो गई थी, लेकिन प्रशासन ने इसे नजरअंदाज कर दिया। 2 सितंबर को 4 साल के शिवम राठौड़ की मौत हो गई थी। बुखार खांसी होने से डॉक्टर प्रवीण सोनी को दिखाया गया था, लेकिन प्रशासन ने इसे सामान्य घटना मानकर नजरअंदाज कर दिया। जब 15 दिन के भीतर 6 बच्चों की किडनी फेल होने से मौत हुई, तब जाकर प्रशासन को पहली बार ये भनक लगी कि छिंदवाड़ा के परासिया से कुछ गलत हो रहा है। आनन फानन में 20 सितंबर को परासिया सिविल अस्पताल में एक अलग वार्ड तो बना दिया गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी।
एक ही इलाके में एक ही पैटर्न से हो रही बच्चों की मौत पर स्वास्थ्य विभाग और स्थानीय प्रशासन को सचेत होने में 18 दिन क्यों लग गए? परासिया के 4 बच्चों को जब किडनी खराब होने की वजह से नागपुर के अस्पताल में भर्ती करवाया गया तो वहां उनकी किडनी की बायोप्सी हुई। बायोप्सी रिपोर्ट में साफ कहा गया कि कफ सिरप में मौजूद केमिकल की वजह से किडनी डैमेज हुई थी। ये भी पाया गया कि सभी बच्चों को एक ही कफ सिरप कोल्ड्रिफ्ट दिया गया था।